नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज फिर एक बार हम आपके साथ आए हैं वर्लपूल की टॉप लोड मशीन लेके, जो कि काफ़ी अच्छी मॉडल है और हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा सेल आउट होती है। टॉप सेल नंबर 2 में आती है। चाहे हमारे अगर हम बात करें तो एलजी की है, इस पर भी मेरी वीडियो मैंने बना रखी है, आप इसको भी देख सकते हैं। ये भी फीचर, ये आपकी 11 किलो के अंदर वॉशिंग मशीन है, यानी आपकी ये भी वर्लपूल की 7.5 kg के अंदर है। टॉप सेलर नंबर 2 सबसे ज़्यादा मेरा अगर आप देखते हैं तो एलजी की बिकती है। सेकंड नंबर पे अपने पास जो है वो वर्लपूल का ऑप्शन है। थर्ड पे अपने पास जो ऑप्शन है वो वोल्टास का ऑप्शन है। फोर्थ आपके पास अपने पास हमारा आईएसबी का है। और 5 में 8 kg की एलजी की वॉशिंग मशीन है, जो कि पाँचों टॉप लोड के अंदर आती है। हमारे पास टॉप लोड 5 मशीन है। टॉप सेलर में हमारे पास 5 ये ब्रांड है और 5 वॉशिंग मशीन है जो कि टॉप पे सेल आउट होती है। अगर हाँ, अभी हम बात जो करेंगे सिर्फ टॉप 2 वाले मॉडल की बात करेंगे, तो आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले इसकी बात करते हैं तो कब से कंपनी का जो ये आपकी है वो वर्लपूल कंपनी की है। ये आपकी 1 साल इसकी 1 साल कंप्लीट वारंटी है और 10 साल इसकी मोटर की वारंटी है। और इसके मॉडल की बात करते हैं तो ये मॉडल रहेगा हमारा, ये मॉडल नेम है 7.5 किलो की है ये। इसके अंदर ये अपने पास देखते हैं, ये विजय सेल्स का है। एमआरपी इसकी 25,700 रुपये की है। विजय सेल प्राइस जो है इसका 24,000 रुपये का है। आप अपने स्टोर पे आके जो भी प्राइस में होगा डिस्काउंट वो पूछ सकते हैं और बात कर सकते हैं। वर्लपूल की 7.5 kg के लिए अगर हम इसे मेज़र करें तो 1 किलो के अंदर जो अगर हम मेज़र करते हैं, एक शर्ट, एक पैंट और एक रुमाल, हम इसे 1 किलो में करते हैं तो हम इसमें 14 से 15 कपड़े इजीली वॉश कर सकते हैं। 16 कपड़े तक हम इसमें वॉश कर सकते हैं। देन या अगर इसकी बात करें तो कार्ड ऑफ़र भी है 5% के साथ 1500 रुपये अप टू। तो कार्ड ऑफ़र भी है इसके अंदर। आपका ये सारे जितने भी हैं ये इसके प्रोग्राम्स हैं। आपने जो हिसाब से जोन सा आपको प्रोग्राम सिलेक्ट करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। ये ऑन ऑफ है, ये प्रोग्राम्स के ऑप्शन है। ये डेली बेसिस ये लिखा है यहाँ पर, हैवी, डेलिकेटेड, वाइट एंड ये सारे ऑप्शन प्रोग्राम्स हैं। जो भी आपको सेलेक्ट करना है, कौन से कपड़े पे यूज़ करने हैं, आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। यहाँ आपको जो है टाइमर दिखाएगा ये। यहाँ पर अगर आप इसे मैनुअल यूज़ करना चाहते हैं तो मैनुअल भी आप इसे यूज़ कर सकते हो, सॉफ कर सकते हो, वॉश, रिंस। ये ड्राई का भी ऑप्शन इसके अंदर आपको दे रखा है। एक्सप्रेस वॉश का मतलब ये है आपका, अगर आप चाहते हैं मेरे 2-3 कपड़े हैं और उसे जल्दी करने हैं, आप इसे वो भी कर सकते हैं। ड्राई का ऑप्शन भी है। ये वाटर लेवल है आपका, ऑटो फिल है यहाँ पर। ये मैनुअल भी दे रखा है आपको। हार्ड वाटर के लिए ये ऑप्शन दे रखा है। और ये नॉर्मल और जिंस। तो ये हॉट, अगर आप इसके अंदर इनबिल्ट हीटर भी दे रखा है। इसके अंदर ये हीटर का ऑप्शन है, आप इसे कर सकते हैं ऑप्शन मेरा। प्लस 7.5 किलो के अंदर ये ऑप्शन है अपना। और ये स्मार्ट सेंस के साथ वर्क करता है आपका। इनबिल्ट हीटर मिल जाएगा आपको इसके अंदर। आपको वॉश टेक्नोलॉजी मिल जाएगी। स्पैरो मैजिक लिंक फिल्टर मिल जाएगा। 7.5 किलो का ऑप्शन है। बाकी हम इसके ड्रम की बात करें तो ड्रम भी काफ़ी अच्छा स्टेनलेस स्टील का ड्रम पे जरा। इसके अंदर आपको डिटर्जेंट मिल जाएगा, लिक्विड, एंड आप इसमें पाउडर वगैरह यूज़ कर सकते हैं यहाँ से। तो ये ऑप्शन रहेगा ऐसे। ये 7.5 किलो की वॉशिंग मशीन में है। हाइड्रोलिक आपके डोर के साथ आता है ये आपका ऑप्शन। हाइड्रोलिक डोर है आपका, सेफ्टी फीचर है। तो ये इसके अंदर ऑप्शन है। वर्लपूल कंपनी की है और काफ़ी अच्छी है। मॉडल और प्राइस में देखें तो 24,000 रुपये के अंदर ये 7.5 किलो की ऑटोमेटिक आपकी टॉप लोड बहुत अच्छी है। इनबिल्ट हीटर के साथ है। इनबिल्ट हीटर में आपको नहीं मिलता, इसमें आपको इनबिल्ट हीटर भी मिल रहा है आपको। तो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए। और भी आपको मेरे चैनल पे टॉप 3, टॉप 4 और टॉप 5 की वीडियो भी जल्दी ही मिलेगी। जब तक के लिए प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और शेयर करिए। अगर आपको कुछ हमसे किसी वॉशिंग मशीन के बारे में जानना है या फिर किसी भी रिगार्डिंग क्वेश्चन है, आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं कि कुछ भी XYZ क्वारीज हो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। देन आप हमारे पास वीडियो में भी आप कमेंट कर सकते हैं, तो हम उस पर भी आपको वीडियो बना के देंगे। आपका प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और शेयर करिए। थैंक यू सो मच।